ये जो है ना, देखो यहाँ से घूम रहा है, गिरे हो तो इस तरफ लोड पे गया है पूरा। ये जो है ना, डिस्क इनकी L5S1, L4L5, L3L4 तीनों वर्टिब्रा दब रहे हैं। दबने से जो स्पेस कम हो गया और ये जो रेडिएट करके दर्द इनको दोनों तरफ हिप में उतर रहा है। ठीक है, इसको यहाँ से अलाइन करते हैं मैम, हल्का छोड़, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, करवट इस तरफ, सांस लेंगे, हल्का छोड़ेंगे, बिल्कुल फ्री। मुझे पहले बहुत पेन था और अभी मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है।